ये कानपुर वालों के लिए है कि तेरा इनकार तेरा इजहार मुझे तेरी हर अदा से प्यार है। तेरा इनकार तेरा इजहार मुझे तेरी हर अदा से प्यार है। जाने कितनी तुझे हैं दिल दे बैठी, सच बता अब तेरा दिलों का कारोबार है। और मैं समझती हूँ तुझे, और मैं समझती हूँ तुझे, मेरी हर बात में मेरे इश्क का इजहार है। खबर आई है कि मेरा दिल गुम गया है कहीं, तेरी इस खता ने भर दिया मेरे दिल का अखबार है। शुक्रिया सर। बुरा मत मानना पर कानपुर में हमारा भी कोई रहता है। तुझमें दिन तुझमें ही रात करेंगे, तुझमें दिन तुझमें ही रात करेंगे, हम दुनिया को छोड़कर तुझसे बात करेंगे। ये टू लाइनर लिखने की कोशिश की गई थी जो कि हर बार थोड़ी नाकामयाब सी हो जाती है, पर कोई बात नहीं। और लिखा था कि तेरे इनकार पर अब मैं एतबार नहीं करती, एक तेरे सिवा मैं किसी और से निगाहें चार नहीं करती। कि तेरे इनकार पर अब मैं एतबार नहीं करती, एक तेरे सिवा किसी और से निगाहें चार नहीं करती। अगर बात तेरी हो तो मैं जान भी दे दूँ, अगर बात तेरी हो तो मैं जान भी दे दूँ। कैसे सोच लेते हो कि सांझ तुमसे प्यार नहीं करती, कैसे सोच लेते हो कि सांझ तुमसे प्यार नहीं करती। और तोड़ना ही होता है तो दिल चुराते क्यों हो, पहुँचाते हो तकलीफ और मुझे अपना बताते हो। तोड़ना ही होता है तो दिल चुराते क्यों हो, पहुँचाते हो तकलीफ और मुझे अपना भी बताते हो। दूर भी नहीं जाते और पास भी नहीं आते हो, थोड़ी उलझन में लगते हो, मुझे जहर भी देते हो और ज़िंदा भी चाहते हो। और ये अभी रिसेंट में कुछ लिखा था जो मतलब दिल के बहुत करीब है, क्यों है वो अब तक समझ नहीं आया, पर कुछ लिखा था कि मेरे इश्क को अब तुम आजमाना मत, मेरी इस बेइंतहा मोहब्बत का फ़ायदा अब और तुम उठाना मत। इश्क और बाकी नहीं मुझ पे, आगे बढ़ जाओ किसी और के साथ, यूँ कह कर मुझे सताना मत। अब मैं तुम्हें भूल जाना चाहती हूँ, मेरी ज़िंदगी में वापस आना मत, मेरी ज़िंदगी में वापस आना मत। अपने झूठे प्यार से अब और मुझे बहलाना मत, गलती से भी मेरे गालों को अपनी उंगलियों से सहलाना मत। वो झूठी बातें उन साथ बिताए पलों के बारे में अब और तुम फैलाना मत। अब मैं तुम्हें भूल जाना चाहती हूँ, मेरी ज़िंदगी में वापस आना मत, मेरी ज़िंदगी में वापस आना मत। कहकर उसे अपना मेरे दिल को और रुलाना मत, वो मेरे हक के नाम कहकर उसे तुम बुलाना मत। जैसे मुझे सुलाया करते थे वैसे ही अपनी बाहों में छुपाकर उसे तुम सुलाना मत। अब मैं तुम्हें भूल जाना चाहती हूँ, मेरी ज़िंदगी में वापस आना मत, मेरी ज़िंदगी में वापस आना मत। और ये कुछ और लिखा था, ये सारे रीसेंट राइटअप्स हैं, मैंने सोचा कुछ नया सुनाते हैं, इस बार बहुत पुराना हो गया। मैं कहती हूँ उसे अपना बिना किसी रिश्ते के, मुझे अपना कह कर भी पराया कर जाता है। और मैं मानती हूँ उसे रूह और जान अपनी, मुझे महज अपना साया कर जाता है। मैं कहती हूँ उसे अपना बिना किसी रिश्ते के, वो मुझे अपना कहकर भी पराया कर जाता है। और मैं मानती हूँ उसे रूह और जान अपनी, वो मुझे महज अपना साया कर जाता है। दीदारे इश्क है वो मेरे लिए, और मुझे वो बस कभी कभी हसीन बताता है। और वो याद करता है भले ही अक्सर मुझे, पर मेरा दिल तो उसे कभी भूल ही नहीं पाता है, मेरा दिल तो कभी उसे भूल ही नहीं पाता है। और हाँ, खो दोगे मुझे एक दिन तुम, सवाल ये है कि क्या फिर मैं तुम्हें याद आऊँगी। खैर भूल जाओगे शायद तुम मुझे, पर मैं तुम्हें ताउम्र अपनी मोहब्बत बताऊँगी। हाँ खो दोगे मुझे एक दिन तुम, सवाल ये है कि क्या फिर मैं तुम्हें याद आऊँगी। खैर भूल जाओगे शायद तुम मुझे, पर मैं तुम्हें ताउम्र अपनी मोहब्बत बताऊँगी। शायद सौंप दूँगी मैं किसी और को जिस्म अपना, पर क्या मैं तेरा हाथ थाम ना भूल पाऊँगी। शायद सौंप दूँगी किसी और को मैं जिस्म अपना, पर क्या मैं तेरा हाथ थाम ना भूल पाऊँगी। तेरे बिना तो एक पल भी नहीं कटता मेरा जान, मैं तेरे बगैर अपनी ज़िंदगी कैसे बिताऊँगी, मैं तेरे बगैर अपनी ज़िंदगी कैसे बिताऊँगी। और चली जाऊँ अगर दूर तो क्या याद तुझे मेरी आएगी, चली जाऊँ अगर दूर तो क्या याद तुझे मेरी आएगी।
तेरी मुस्कुराहट सबसे हसीन है, क्या ये दुनिया तुझे बताएगी। और लोग देते हैं मिसालें इश्क में मरने वालों की, और लोग देते हैं मिसालें इश्क में मरने वालों की, तेरे प्यार में तो सांस जीते जी ढल जाएगी, तेरे प्यार में तो सांस जीते जी ढल जाएगी। यू जो करते हो हमें छोड़ तुम गैरों से हंस कर बात, तुम्हारी एक हंसी पर हम 100 बार मरेंगे। कि यूँ जो करते हो हमें छोड़ तुम गैरों से बात, तुम्हारी एक हंसी पर हम 100 बार मरेंगे। और तुम्हारी जब मर्जी हो तब कर लेना हमें याद, हम तब तक तुम्हारी मर्जी का इंतज़ार करेंगे, हम तब तक तुम्हारी मर्जी का इंतज़ार करेंगे। और ये जो होता है ना लड़कियों के साथ कि जब लड़की रिलेशनशिप में होती है तो उसके जो आशिक होते हैं वो उसके बंदे को अपना रकीब कहते हैं, किस सेंस से मुझे आज तक समझ नहीं आया। तो उन्हीं अपने आशिकों के लिए कुछ लिखा है, उन दिल जले आशिकों के लिए जो मतलब बेफालतू में हमारे वाले को अपना रकीब कहते हैं, कि जानते भी नहीं मुझे और मुझे खुद के करीब कहते हो, जानते भी नहीं मुझे और मुझे खुद के करीब कहते हो, तुमसे तो कोई नाता भी नहीं मेरा अब तक, फिर क्यों तुम मेरे यार को अपना रकीब कहते हो, फिर क्यों तुम मेरे यार को अपना रकीब कहते हो। तो अपना फेवरेट राइटअप पता नहीं क्यों मुझे हर जगह सुनाने का मन करता है, आप भी सुन लीजिए एक और बार इसी महफिल में। कि जो बांधा था मैंने मन्नत का धागा तेरे लिए, लगता है अब वो किसी ने तोड़ दिया है, मैंने तो जिद करके तेरी आदतें छुड़वाई थी, तूने तो मुझे ही छोड़ दिया है। मत जाना ऐसे दूर, मुझे मेरा हर ख्वाब तेरे संग जीना है, और ए खुदा तुझे कभी माफ़ नहीं करूँगी मैं, तूने मुझसे मेरा सबसे हसीन ख्वाब छीना है, तूने मुझसे मेरा सबसे हसीन ख्वाब छीना है। हर रोज़ तुझ पे मर के मैं बेमौत जी रही हूँ, तेरी यादों के दरिया में मैं खुद के ही आंसू पी रही हूँ। तू खुश है मुझसे बिन बात किए, मैं ना जाने कैसे अपने होठ सी रही हूँ। तू कहता था कि बेफिजूल हैं मेरी आदतें, तेरे बिना अब मैं बेफिजूल ही जी रही हूँ, तेरे बिना अब मैं बेफिजूल ही जी रही हूँ। सुन, तू पास तो बहुत है पर पास क्यों नहीं है, शोर तो बहुत है यहाँ पर इसमें तेरी आवाज़ क्यों नहीं है। तू पास तो बहुत है पर पास क्यों नहीं है, शोर तो बहुत है यहाँ पर इसमें तेरी आवाज़ क्यों नहीं है। और मानो ना मानो मुझे खुदा की इसमें कोई चाल लगती है, कि तेरी इतनी खताओं के बाद भी मुझे मुस्कुराहट तेरी बवाल लगती है, मुझे मुस्कुराहट तेरी बवाल लगती है। तुझे कहीं मेरी तकदीर से ना मिटा दे, मैंने बस इसलिए खुदा से अपनी तकदीर छिपा ली, तेरे सिवा किसी और से नजरें मिले ये पसंद नहीं मुझे, तेरे लिए मैंने अपनी नज़रें ही झुका ली। पर तूने मेरा दिल तोड़ दिया, वो कुछ पल का सदियों से साथ छोड़ दिया, अब चांद में उजाला कहाँ, तारों में झिलमिल नहीं है, वो जो तेरे लिए दुनिया छोड़ दी थी ना, बस मुझे उसी की सज़ा मिल रही है। पर सज़ा तो दिल तोड़ने की भी होनी चाहिए, टूटा हुआ दिल जोड़ के यूँ तन्हा छोड़ने की भी होनी चाहिए, अगर मैं अपना सुकून खोऊं तो रातों को उसकी आंखें भी नहीं सोनी चाहिए, अगर मैं अपना सुकून खोऊं तो रातों को उसकी आंखें भी नहीं सोनी चाहिए। और कैसे भूल जाऊं उसे आसानी से, कोई तो भूलने की वजह होनी चाहिए, कोई तो भूलने की वजह होनी चाहिए। शुक्रिया, बहुत अच्छा लगा यहाँ आकर।